of program titled Innovation and Startup, organized by the National Center for Innovation in Distance Education, IGNU, which is organized every week, generally on Fridays. The aim of this program is to encourage and motivate students towards innovation, entrepreneurship, and startup. The Indira Gandhi National Open University, through its National Center in Distance Education, promoting the culture of innovation and nurture innovations among its stakeholders. The recognition and reward of innovations are very important aspects which help in boosting the innovation ecosystem. Towards this direction, IGNU has a scheme named Student Innovation Award to identify and recognize innovative students of IGNU. Today, to discuss about the Student Innovation Award and the requirements while applying for it, we have with us Dr. Om Prakash Sharma. Dr. Sharma is the director of the National Center for Innovation in Distance Education and the president of IGNU's Institution Innovation Council. He is the one who has actually conceptualized and initiated the scheme of the Student Innovation Award. I welcome you, Dr. Sharma, and I would request you to kindly tell our students about the Student Innovation Award today. Dr. Sharma. Thank you, Dr. Mamita Das, and good morning to all of you. And I also welcome you all for this 12th session of Facebook Live on Innovation and Startup. Today, we are going to discuss about the scheme of Student Innovation Award, which is mainly for the IGNU students. And as Dr. Mamita has mentioned, that the Indira Gandhi National Open University has been promoting, recognizing, and helping our students to do different kind of innovation and taking up some initiatives towards setting up their startups also. This scheme of Student Innovation Award is basically one of many schemes of the university to identify and recognize student innovators. Some of these schemes I would like to mention here are Idea Competition, Idea to Startup Scheme, National Innovation Competition, Smart IGNU Hackathon, AppNovate IGNU, that's Innovative App Development Scheme by the IGNU students, Creativity Challenge Series, and Students Innovation Award. Student Innovation Award is basically one of them. And since we have recently notified this scheme for the 2021, so we thought we should inform our students about this scheme, what are the requirement of this scheme, why we initiated this scheme of Student Innovation Award, and normally what kind of issues or problems are faced by the students while submitting their applications for the Student Innovation Award. That's why we thought to have this today's session mainly focusing on the Student Innovation Award, which is one of the schemes to identify and recognize student innovators at IGNU. So Dr. Mamita, main ek presentation ke saath is cheez ko thoda sa highlight karunga. स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड हमने क्यों सोचा, किस तरीके से कंसेप्चुलाइज किया और क्या क्या इसके फीचर्स हैं और कैसे स्टूडेंट्स को इस स्कीम के लिए अप्लाई करना है. रिसेंटली हमने इसको नोटिफाई किया है और अभी लास्ट डेट 30 सितंबर 2021 है. तो मैं एक प्रेजेंटेशन में जा रहा हूँ एंड देन आई वुड लाइक टू एक्सप्लेन दी थिंग्स विद दैट. So this is the scheme of Student Innovation Award about which we are talking. और ये एक स्कीम बेसिकली, जैसे मैंने कहा कि हमारे स्टूडेंट्स इग्नू में हमने ये महसूस किया है कि बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि अपना इनोवेशन कर रहे हैं, बहुत उनके ब्रिलियंट आइडियाज हैं और वो उनको एक लेवल पे ले जा रहे हैं, बहुत उन्हें अपने लेवल पे इनोवेशन करके उसको बेसिकली मार्केट में भी अवेलेबल कराया हुआ है. तो जब हमने देखा कि कुछ स्टूडेंट्स के
बारे में हमें इंफॉर्मेशन मिली, देन वी थॉट के अगर हम इस स्कीम के थ्रू ऐसे सभी स्टूडेंट्स को आइडेंटिफाई कर पाते हैं जो इनोवेटर हैं, इनोवेटिव आइडियाज हैं या इनोवेशन करना चाहते हैं, तो एक तो उनको हम रिकग्निशन पूरा देना चाहते हैं, और दूसरा उनको इन फ्यूचर वी वॉन्ट टू हेल्प देम इन इन डिफरेंट वेज कि कैसे वो अपने आइडियाज को, अपने इनोवेशन को आगे ले जा सकते हैं। जैसे मैंने बताया था कि बेसिकली इस पर्पस के लिए कि हम स्टूडेंट को आइडेंटिफाई कर पाए कौन कौन इनोवेटर हैं, कौन कौन नया सोच रहे हैं, किस तरीके से डिफरेंटली सोचते हैं, तो ये बहुत सारी स्कीम्स हैं जो नेशनल सेंटर फॉर इनोवेशन एंड डिस्टेंस एजुकेशन हैज इनिशिएटेड फ्रॉम टाइम टू टाइम। आइडिया कंपटीशन एक है जिनमें से बहुत सारे स्टूडेंट्स ने फ्रॉम ऑल ओवर इंडिया पार्टिसिपेट किया, और उनमें से हमने कुछ सेलेक्टेड आइडियाज को शॉर्टलिस्ट किया, और फिर उनके साथ में हम टाइम टू टाइम इंटरेक्ट करते रहते हैं, उनको इनवाइट करते रहते हैं डिफरेंट ट्रेनिंग वर्कशॉप्स में, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स में, डिफरेंट एक्सपर्ट्स के साथ में इंटरेक्शन की कोशिश करते हैं। सिमिलरली एक आइडिया टू स्टार्टअप स्कीम है, इसमें भी पर्पज वही है कि अगर आपको इनोवेटिव आइडिया है तो उसको स्टार्टअप में कन्वर्ट कैसे करेंगे। नेशनल इनोवेशन कंपटीशन, ये बेसिकली मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के इनोवेशन सेल ने ये ऑर्गेनाइज किया था लास्ट ईयर, और जिसमें हमने यूनिवर्सिटी लेवल पे एक इनोवेशन कंपटीशन करके कुछ स्टूडेंट्स को वहाँ रिकमेंड किया, एंड आई एम वेरी हैप्पी टू शेयर विद यू कि उनमें से 3 स्टूडेंट्स जो रीजनल लेवल पे क्वालिफाई किए, और उनमें से 2 जो है नेशनल लेवल पे फाइनलिस्ट होकर के निकले हैं। ऐसा स्टूडेंट इग्नू के स्टूडेंट का एक बेस है। स्मार्ट इग्नू हैकाथॉन है, ऐप इनोवेट है, क्रिएटिविटी चैलेंज सीरीज भी है, और एक स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड उनमें से एक है, जो कि स्कीम बेसिकली 2018 में इसको पहली बार इंस्टीट्यूटलाइज किया गया था, तैयार किया गया था, स्टार्ट किया गया था, लेकिन इसको कंसेप्चुअल की जो बात डॉक्टर मोमिता कह रही थी कि इनफैक्ट 2013 में हमने इसको कंसेप्चुअलाइज किया कि हम किस तरीके से अपने स्टूडेंट्स को करें। हमारे पास में एक मेल आया था किसी स्टूडेंट का हमारे का, जिन्होंने कहा कि मैंने बहुत अच्छा एक इनोवेशन किया है और मैं उसको आपके साथ दिखाना चाहता हूँ और आगे आपकी हेल्प से कुछ ले जाना चाहता हूँ, एंड ही बिलोंग्स टू रीजनल सेंटर वाराणसी। तो हमारी एक टीम वहाँ गई, उनके साथ में इवेलुएट किया, इनफैक्ट IIT बनारस के एक्सपर्ट्स को, प्रोफेसर्स को लेकर के फिर उनके साथ में उसको हेल्प किया, और वो इस तरीके का इनोवेशन था कि दैट कुड बी कंसिडर्ड एट दी नेशनल लेवल इन प्रेसिडेंट हाउस ऑल्सो, जो नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन का है। तो हमने सोचा कि एक स्टूडेंट जब हमारे सामने इस तरीके का अपनी आप आ सकता है तो जरूर बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे जिनको हमें आइडेंटिफाई करने की जरूरत है। दैट्स वाई विद द अप्रूवल ऑफ द ऑनरेबल वाइस चांसलर हमने ये 2018 में फर्स्ट टाइम स्कीम को स्टार्ट किया, स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड, और इसका बेसिक पर्पज ये था कि बेस्ट इनोवेटर को तो आइडेंटिफाई करना ही करना है और उनको अवार्ड देना है। इसके अलावा ये भी था कि जो उनके अलावा कुछ ऐसे स्टूडेंट भी हैं जो 3 या 4 जो बेस्ट इनोवेटर है जिनको अवार्ड दे पा रहे हैं उन कैटेगरी में नहीं आ रहे हैं, बट दे ऑल्सो हैव अ पोटेंशियल, अगर उनको सही तरीके से गाइड किया जाए, उनको कुछ हेल्प किया जाए, सही तरीके से डायरेक्शन दी जाए, तो वो भी अपने आइडिया को या जिस लेवल का उन्होंने इनोवेशन किया है उसको आगे ले जा सकते हैं। तो ये भी इस स्कीम का एक पार्ट है बेसिकली, क्योंकि अवार्ड तो एक इंसेंटिव देने का एक हमारा जरिया रहा, अदरवाइज पर्पज बेसिकली ये था कि जितने भी इग्नू के स्टूडेंट्स हैं उनको हम आइडेंटिफाई कर पाए और किसी तरीके से उनको हम आगे हेल्प कर पाए। अब सवाल ये होता है कि इसमें कौन कौन पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट एक आस्पेक्ट आता है। कई बार हमारे पास मेल आते हैं, फोन आते हैं, क्योंकि ये स्कीम इग्नू स्टूडेंट के लिए ही हमने स्पेसिफिकली स्टार्ट की है, तो यहाँ मैं बहुत क्लियर कर देना चाहता हूँ कि वही स्टूडेंट जो आज की डेट में रजिस्टर्ड है, बोनोफाइड स्टूडेंट है, जिनका रजिस्ट्रेशन वैलिड है, वो इस स्कीम में अप्लाई कर सकते हैं 30 सितंबर 2021 तक। अब ये है कि अप्लाई करने को तो कोई भी कर देगा, हमारे पास में एप्लीकेशन बहुत सारी आ जाएंगी, लेकिन मेरा सुझाव ये है इस कॉन्टेक्स्ट में कि अगर आपने कुछ इनोवेटिव कोई चीज डेवलप की हुई है ऑलरेडी या कुछ इम्प्लीमेंट की हुई है, वो आपका कोई इनोवेटिव आइटम हो सकता है, कोई प्रोडक्ट आपका हो सकता है, किसी प्रोसेस को आपने अलग तरीके से इनोवेटिवली सोचा हो, या कोई सर्विस प्रोवाइड करने का जरिया आपका हो, और उसको करने के लिए आपने कोई जो प्रॉब्लम चूज की है उसका एक सॉल्यूशन आप इनोवेटिव अगर दे पा रहे हैं तो आप कर सकते हैं अप्लाई इस स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड 2021 के लिए।
और अब सवाल ये भी है कि आपको इसमें अप्लाई करने से फायदा क्या होगा। जैसे मैंने कहा कि एक तो हम ऐसे स्टूडेंट्स को आइडेंटिफाई ही कर रहे हैं कि हमारे, हम कहते हैं कि ये इग्नू के स्टूडेंट हैं। इग्नू के स्टूडेंट भी बाकी कन्वेंशनल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स की तरह बहुत अच्छा इनोवेशन कर सकते हैं और कर रहे हैं। तो एक तो पर्पज यह है कि उनको आइडेंटिफाई करते हैं, और अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं और उन शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स में आते हैं तो आपको एक रिकॉग्निशन नेशनली हम एक प्लेटफॉर्म जरूर देते हैं। हर मीटिंग्स में, हर मौके पे हम अनाउंस करते हैं, बताते हैं कि ये इग्नू के स्टूडेंट हैं, इन्होंने ये इनोवेशन किया है, इस तरीके से ये सोसाइटी की प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा। और इसके अलावा उनमें से जो बेस्ट 3 इनोवेटर्स हैं उनको हम कैश प्राइज देते हैं, जो पिछले 3 सालों से हम 10,000, 7,000 और 5,000 का, ये टोकन प्राइज है बेसिकली। लेकिन ये पर्पज इसका एनकरेज करने का है, बच्चों को, बाकी स्टूडेंट्स को इंस्पायर करने का, मोटिवेट करने का इसका एक ऑब्जेक्टिव है। उसके साथ में एक ट्रॉफी और सर्टिफिकेट ये भी हम देते हैं। और तीसरा, जो सेलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं, इनोवेटर हैं, उनका हम कोशिश करते हैं कि जो सक्सेसफुल इनोवेटर्स हैं या और जो इनोवेशन के फील्ड में जो एक्सपर्ट हैं उनके साथ में हम कोशिश करते हैं टाइम टू टाइम उनका इंटरेक्शन कराएं, बातचीत कराएं, नए आइडियाज मिलें, उनको भी लगेगा कि वो अपने इनोवेशन को, अपने आइडिया को आगे कैसे ले जा सकते हैं। और एक जो सबसे इम्पोर्टेंट यह है, क्योंकि हमने कहा कि केवल 3 स्टूडेंट तक, 3 बेस्ट तक ही सीमित नहीं रखते, वो तो केवल प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से है, अदरवाइज हम ये कोशिश करते हैं कि उसके अलावा जितने भी स्टूडेंट ऐसे लगते हैं जिनके के इनोवेशन अच्छा है या आइडिया बहुत अच्छा है, जिस पर वो काम करेंगे तो सोसाइटी के लिए बहुत अच्छा लाभ होगा या उनके लिए बहुत अच्छा हो सकता है फ्यूचर के लिए, तो उनके साथ में हम कोशिश करते हैं उनको टाइम टू टाइम गाइडेंस दें और हैंड होल्डिंग डिफरेंट टाइप्स, जो भी पॉसिबिलिटी है वो हम करें। ये बेसिकली आपको, अगर आप स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड के लिए अप्लाई करते हैं तो ये आपको बेनिफिट्स मिलेंगे इसमें। अब एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि अगर आपका इनोवेशन कौन से फील्ड में हो, कहाँ पे किस तरीके की बात आप कर सकते हैं कि आपका जो हम कंसीडर करेंगे। अभी हमने इसमें कुछ ये एरियाज दिए हुए हैं, जैसे हेल्थ केयर एंड बायोमेडिकल डिवाइसेस। आजकल हम देख रहे हैं कि पिछले 1-1.5 साल से थ्रू आउट दी वर्ल्ड हेल्थ केयर और बायोमेडिकल डिवाइसेस के फील्ड में बहुत सारा इनोवेशन हो रहा है और बहुत सारी जरूरत भी है। सो इफ यू हैव डन समथिंग वेरी यूनिक डिफरेंटली, जो सोसाइटी के लिए, जो लोगों के लिए बहुत यूजफुल है, भले ही वो बहुत छोटा हो सकता है, ये बात, इस बात को मत आप माइंड करिए कि वो बहुत ज्यादा हाई लेवल का इनोवेशन नहीं है, लेकिन छोटा लेवल का भी है, लेकिन दैट इज वेरी यूजफुल, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे एरियाज हैं एग्रीकल्चर के, रूरल डेवलपमेंट के, उन एरियाज में आप देखते हैं किसानों की बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, रूरल एरियाज में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। अगर आप उसको देख रहे हैं, इफ यू आर ट्राइंग टू फाइंड आउट सम सॉल्यूशन, जो इनोवेटिव सॉल्यूशन है जो अभी तक नहीं है या है भी तो उससे थोड़ा हटके है, डिफरेंट है, यूनिक है, तो आप ये अप्लाई कर सकते हैं। फूड प्रोसेसिंग एंड पैकेजिंग, जो हमने पिछले 2 सेशन पहले हमने एक स्पेशल एक फेसबुक लाइव सेशन रखा था, डॉक्टर विजय कुमार जी ने फूड प्रोसेसिंग के ऊपर ही, आपने अगर सुना होगा तो अच्छा है, नहीं सुना है तो आप उसको वापस दे सकते हैं, कि क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं फूड प्रोसेसिंग एंड पैकेजिंग के केस में जहां आप इनोवेशन कर सकते हैं। और ये एक ऐसा इनोवेशन का एरिया है जहां बहुत डिमांडिंग में भी है और हर जगह इसकी जरूरत है, और आप इसके लिए बहुत ज्यादा टेक्नोलॉजी की भी जरूरत नहीं पड़ सकती है। हम देखते हैं ट्रांसपोर्टेशन के, ट्रैफिक मैनेजमेंट के फील्ड में बहुत सारे चैलेंजेस हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। इफ यू आर हैविंग सम सॉल्यूशन, इनोवेटिव आइडिया, जो आपने जिसको टेस्ट किया हुआ है या प्रोटोटाइप डेवलप किया है, यू कैन अप्लाई। सिमिलरली रिन्यूएबल एनर्जी एंड अफोर्डेबल एनर्जी की बात करते हैं, जिसके केस में अल्टरनेटिव फ्यूअल्स की बहुत सारी हम देख रहे हैं कि जितने ट्रेडिशनल एनर्जी सिस्टम्स हैं उनकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, चाहे वो एनवायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से हो या उनकी अवेलेबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से हो, तो इस फील्ड में बहुत सारे स्कोप हैं। तो इफ यू आर डूइंग समथिंग इनोवेटिवली इन दिस फील्ड देन यू कैन डू। उसी तरीके से पोर्टेबल वाटर एंड क्लीन वाटर की बात करते हैं, वाटर मैनेजमेंट की बात करते हैं, हम आसपास में, घर में, सोसाइटीज में सब बात करते हैं रेन वाटर हार्वेस्टिंग की, वाटर वेस्टेज ना करें। लेकिन अगर आपने कोई बहुत इनोवेटिव सॉल्यूशन ऐसा सोचा हुआ है या आपके दिमाग में, या आप कर सकते हैं 1 महीने में, तो आप उसको जरूर स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड के लिए अप्लाई करिए।
घर में हम जैसे वॉश बेसिन में भी पानी यूज करते हैं, तो बहुत सारा पानी जितनी जरूरत नहीं है उससे भी ज्यादा वो वेस्ट होता रहता है। तो इफ यू कैन थिंक ऑफ समथिंग, सम डिवाइस, सम वे ऑफ मिनिमाइजिंग दी वेस्टेज ऑफ वाटर, तो आप जरूर अप्लाई करिए। उसी तरीके से वेस्ट मैनेजमेंट की, और आजकल तो कोविड के बाद में हम देख रहे हैं कि बहुत सारा वेस्ट जो हॉस्पिटल से या घरों से बायोमेडिकल वेस्ट निकल रहा है, उसके डिस्पोजल की प्रॉब्लम है। उसके लिए इफ यू हैव सम इनोवेटिव आइडिया, यू कैन अप्लाई टेक्नोलॉजी बेस्ड सोशल इनोवेशन। सोसाइटी की बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जिनके लिए टेक्नोलॉजी इनेबल्ड बहुत सारे सॉल्यूशंस हो सकते हैं। इफ यू हैव सम आइडिया और आप सोच रहे हैं कि दैट कैन बी डन, हमारे स्टूडेंट्स, हमने देखा है कि दे आर वर्किंग इन द फील्ड ऑफ रोबोटिक्स ऑल्सो। रोबोटिक्स एंड ड्रोन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड मशीन लर्निंग को यूज करके अगर आपके आपने कुछ इनोवेटिव वर्क किया है एंड आप सोचते हैं कि दिस इज अ गुड फॉर दिस सोसाइटी एंड द कंट्री, तो जरूर अप्लाई करिए। सिमिलरली सोशल एनवायरमेंटल इशूज, बहुत सारे एनवायरमेंटल इशूज हैं, उनके बारे में सोचें। स्मार्ट सिटी एंड अर्बन डेवलपमेंट, अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का भी बहुत सारा फोकस है कि सिटीज को, एरियाज को किस तरीके से हम स्मार्ट करें, क्या क्या हम इनोवेटिव इनिशिएटिव्स वहां लें। एंड यू कैन सी दिस सेक्टर ऑफ एजुकेशन सेक्टर, दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट नाउ डेज, क्योंकि जब से पेंडेमिक हुआ है हम सब लोग घर में बैठे हुए हैं, बच्चे घर में हैं, ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग शुरू हो गया, लेकिन उसमें भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। अगर आप उनको थोरोली सोचें कि क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं, बच्चे को प्रॉब्लम्स क्या हैं, टीचर्स को प्रॉब्लम्स क्या हैं, पेरेंट्स को क्या प्रॉब्लम्स हैं, उनके क्या हम डिफरेंट सॉल्यूशंस निकाल सकते हैं, तो इफ यू हैव सम आइडिया, कोई इनोवेशन है आपके पास में, तो जरूर अप्लाई करिए। इसके अलावा भी हम स्कोप सोच छोड़ रहे हैं, क्योंकि ऐसा नहीं कि केवल इन्हीं एरियाज तक हम कन्फाइन रहे। इफ यू हैव डन एनीथिंग एल्स विच इज इनोवेटिव एंड यूजफुल फॉर दिस सोसाइटी, फॉर द पीपुल लार्ज, तो आप जरूर अप्लाई करिए स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड के लिए। अब सवाल यह है कि अप्लाई करने के लिए कैसे करें, तो इसके दो तरीके हैं। एक तो यह है कि अगर हमारा नेशनल सेंटर फॉर इनोवेशन डिस्टेंस एजुकेशन का एक पोर्टल है नवरीति, जिसका ये हमने यूआरएल दिया हुआ है, आप डायरेक्ट इस पे जाएंगे, क्लिक करेंगे, तो आपको जो डिटेल्स हैं एप्लीकेशन फॉर्म की, प्रोसेस की, गाइडलाइंस की, एवरीथिंग यू विल गेट देयर। दूसरा एक तरीका है, अगर आप वहां नहीं जा पा रहे हैं, तो यू सिंपली गो टू आवर इग्नो वेबसाइट। इग्नो वेबसाइट को आप खोलेंगे तो ये आपको इस तरीके का दिखेगा स्क्रीन, और उसमें आप देखेंगे न्यूज एंड अनाउंसमेंट। जब हमने शुरुआत की थी तब ये यहाँ आ रहा था, लेकिन अभी यहाँ नहीं है, तो आप क्या करेंगे, सिंपली क्लिक ऑन मोर, और मोर पे क्लिक करने के बाद में अंडर दिस न्यूज अनाउंसमेंट यू विल फाइंड स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड 2021, और जब उस पे आप क्लिक करेंगे देन यू विल फाइंड ऑल द डिटेल्स, जिसमें नोटिफिकेशन मिलेगा, गाइडलाइंस मिलेंगी आपको, और एप्लीकेशन फॉर्म भी वहां मिलेगा। तो ये एक तरीका है बहुत सिंपल सा, आप दोनों में से कोई भी तरीका यूज करके यू कैन गो टू द स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड डिटेल्स एंड देन सिंपली अप्लाई। अब एक और है बहुत इंपॉर्टेंट, जब हम देखते हैं कि स्टूडेंट अप्लाई करते हैं, अगर आपने एप्लीकेशन फॉर्म वहां जाने के बाद में डाउनलोड कर लिया, एप्लीकेशन फॉर्म आप देखिए वो पीडीएफ फॉर्मेट में है, आप उसको एमएस वर्ड फॉर्म में आपको करना पड़ेगा जब अप्लाई कर रहे हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और इसको मैं इसलिए हाईलाइट कर रहा हूँ क्योंकि हमारे पास में बहुत सारी एप्लीकेशन पिछले 3 साल में आती हैं, जिनमें क्या करते हैं कि वो जो पीडीएफ फॉर्मेट है सिंपली उसको डाउनलोड करते हैं, प्रिंट आउट करते हैं, और उसी में बहुत एक दो लाइन की स्पेस है, सिंपली देयर दे स्टार्ट राइटिंग, और वहां एक दो लाइन में बहुत सारा आप लिख नहीं सकते, जो आपका डिटेल जो जरूरत है वो लिख नहीं सकते। इसलिए हम ये सजेस्ट करते हैं, सजेस्ट ही नहीं मतलब इट्स मैंडेटरी ऑल्सो, कि आप उसको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में टाइप करिए और फिर उसको कंप्लीट करिए, और उस एप्लीकेशन को आप जो ncide@igno.ac.in ये मेल है, इस मेल पे भेजिए, और मेल पर ही भेजना है। अभी हम आपको बहुत क्लियर करें, बिकॉज ऑफ दिस पेंडेमिक हम कोई हार्ड कॉपी या स्कैन हैंड रिटन एक्सेप्ट नहीं कर रहे, सिंपली मेल के थ्रू करेंगे। लेकिन उसके साथ में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि आपने अगर इनोवेशन किया हुआ है, कोई प्रोडक्ट बनाया हुआ है, कोई सर्विस तरीके से कोई डिजाइन की हुई है, तो आप उसका एक वीडियो जरूर बनाइए, 5 से 10 मिनट का, ज्यादा से ज्यादा 10 मिनट का, और कम से कम 5 मिनट का, जिसमें पूरा आप एक्सप्लेन कर रहे हो कि वो आपका इनोवेशन क्या है, कैसे काम करता है, कैसे आपने डेवलप किया, और किस तरीके से सोसाइटी के लिए वो यूजफुल है, ताकि बिना आपसे बात करे अगर हम वीडियो देखते हैं तो आपका जो इनोवेशन है वो एकदम से क्लियर हो जाए, यस इट इज इनोवेशन एंड वर्थ कंसिडरेशन और नॉट।
एक और इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है कि आपका जो अगर आपने प्रोडक्ट बनाया हुआ है तो उसका फोटोग्राफ आप हमें दीजिए, अगर आपकी वेबसाइट है कोई इनोवेटिव तो उसके आप स्क्रीनशॉट्स हमें दीजिए, यूआरएल दीजिए, ये इन्फॉर्मेशन आप जरूर हमें दीजिए। ये डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट है आपके फॉर अप्लाइंग फॉर द स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड। एक बहुत इंपॉर्टेंट हमने देखा है, पहले तो हमें अंदाजा नहीं था लेकिन जब 2-3 साल से हम स्टूडेंट्स के साथ बात कर रहे हैं तो हमारे स्टूडेंट इनोवेशन कर रहे हैं और उसको पेटेंट भी करा रहे हैं, और ये भी देखा है कि वो दूसरी जगह से उनको अवार्ड भी मिल रहे हैं। अगर आपका इस तरीके का कोई है सपोर्टिंग, अगर आपने पेटेंट फाइल किया हुआ है तो उसकी एप्लीकेशन की कॉपी, अगर पेटेंट मिला हुआ है तो उसकी लाइसेंस की कॉपी, अवार्डेड है कहीं से अवार्ड मिला हुआ है तो वो, या और कोई सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है वो आप जरूर भेजिए। उससे आपके स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड को एक स्ट्रेंथ मिलेगी और रहेगा कि यस वो एक किसी लेवल का है। अब एक सवाल आता है कि हम कहें कि आपने कुछ भी चीज अप्लाई कर दी तो क्या वो इनोवेशन की कैटेगरी में आएगा कि नहीं आएगा। तो मैं आपको बहुत क्लियर ये बताना चाहता हूं कि इनोवेशन का मतलब आप जानते होंगे कि जब आप इनोवेशन अवार्ड के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो इनोवेशन का मतलब है कि आपने कोई ना कोई ऐसी चीज नई डेवलप की है, या कोई जो ऑलरेडी अवेलेबल है उसको एक डिफरेंट तरीके से बनाया है, या उसमें कुछ और सुधार किया है, उसमें वैल्यू एडिशन किया है। तो इस तरीके का कोई भी एक आइटम हो, कोई प्रोडक्ट हो, तो वो जो समथिंग की जो हम बात कर रहे हैं, ये जो समथिंग है वो बेसिकली या तो आपका कोई प्रोडक्ट हो सकता है, कोई आपने एक ऐसा आइटम बना दिया जो कि फिजिकली दिखाई दे रहा है कि यस इट इज इनोवेटिव और कहीं किसी काम के लिए यूज हो रहा है। दूसरा हो सकता है कोई आपने एक प्रोसेस कोई इस तरीके का डिजाइन किया हो जो कि लोगों को हेल्प कर रहा हो, या कोई एक सर्विस कर देने का एक जरिया हो, तो ये सारा आपका इनोवेशन की कैटेगरी में आएगा। इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं, देखिए जैसे बहुत सिंपल सा है, जब हम ये बात करते हैं यहाँ एलईडी बल्ब की आज बात करते हैं तो उसके शुरू में अगर हम देखेंगे लाइट करने का या उजाला करने का एक ये जरिया होता था जिसमें हम एक फ्लेम यहाँ होती थी और लाइट होती थी, फिर उसके बाद में इनकैंडिसेंट बल्ब हुआ, ये एक इनोवेशन था बेसिकली हम कह सकते हैं दिस वॉज द इन्वेंशन। और फिर उसके बाद में ये जो सेकेंड फ्लोरोसेंट है, एलईडी है, ये उसके सुधार होते गए, उसमें बेटरमेंट होता गया और एक इस कैटेगरी में आज आ गया कि नाउ इट इज एलईडी और बहुत वाइडली यूज हो रहा है और ये एक इनोवेशन की कैटेगरी में होगा। ऐसी एक एग्जांपल मैं यहाँ लेता हूँ, आप देखिए एक कप हम यूज करते हैं पानी चाय पीने के लिए, नॉर्मल है, इसमें डिजाइन आपने बहुत देखी होंगी, लेकिन अगर हम एक इस डिजाइन की बात करते हैं तो ये बेसिकली दिस इज एन इनोवेटिव एंगल एडेड टू दिस कप, इसमें कहीं कुछ वैल्यू एडिशन किया है, कहीं जरूरत थी कोई किस चीज की, रिक्वायरमेंट थी, रिक्वायरमेंट क्या थी, अगर आप उसमें शुगर या चीनी मिलाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक स्पून की जरूरत है तो कहाँ रखेंगे, या तो प्लेट आपको सेपरेटली जरूरत है या कोई और तरीका चाहिए, तो उसके लिए किसी ने सोचा कि क्यों ना मैं एक इस तरीके का डिजाइन करता हूं, तो वी कैन से दिस इज एन इनोवेशन। ऐसे एक दूसरा एक तरीका यह है कि जैसे अगर हम बिस्किट रखने के लिए किसी ने सोचा कि नहीं इसमें हम ऐसा है डिजाइन बनाते हैं, इसमें एक नया चेंज कर देते हैं इसमें सो दैट ये यूज हो जाएगा, तो ये भी एक इनोवेशन की कैटेगरी में। ये बहुत सिंपलेस्ट एग्जांपल है जो मैं आपके सामने दे रहा हूँ, और ये तीनों एग्जांपल प्रोडक्ट इनोवेशन के, ये आप देख रहे हैं कि इसमें कोई चीज दिखाई दे रही है, एक प्रोडक्ट है आपके सामने जिसमें आपने इनोवेशन किया है, वैल्यू एडिशन किया है, कुछ यहां से यहां तक देयर इज समथिंग डिफरेंस, पॉजिटिव डिफरेंस है जो यूजफुल है। ओके, ऐसे अगर हम बात करते हैं कि प्रोसेस इनोवेशन की, जो आजकल हम देख रहे हैं कि हम और आप जो बात कर रहे हैं, मैं यहाँ बैठा हुआ हूँ दिल्ली में, आप फ्रॉम ऑल ओवर द कंट्री बैठे मेरी बात सुन रहे हैं, देख रहे हैं, तो ये एक जरिया हुआ, एक प्रोसेस है इंटरेक्शन का, टीचिंग लर्निंग का, ये भी एक इनोवेशन है। इसमें ई लर्निंग बहुत यूज हो रहा है आजकल, जिसमें मैं आपसे फिर कह रहा हूँ फिर उसमें इनोवेशन की जरूरत हो सकती है, ई लर्निंग को और कैसे इंटरेक्टिव बनाएं, कैसे उसको और इनोवेटिव करें ताकि स्टूडेंट्स और टीचर्स जो है एंगेज रहें एक दूसरे के साथ में। ऐसे ही आप देखिए ई कॉमर्स एक बहुत बड़ा एक सेक्टर बन गया है जिसमें कि जो लोगों के साथ में बहुत तरीके से आपका हेल्प कर रहा है। ये सारे हैं प्रोसेस इनोवेशन के एक एग्जाम्पल। ऐसे अगर हम सर्विस की बात करें, आप घर में बैठे हुए हैं, हमने देखा था कि पेंडेमिक के दौरान बहुत सारे आप में से भी हमने, हमारे स्टूडेंट्स ने भी बहुत सारी ऐसी नए नए तरीके, नई नई सर्विसेज प्रोवाइड करने की, चाहे वो ऑनलाइन क्लासेस के हों या काउंसलिंग के हों, दे ऑल्सो हैव स्टार्टेड समथिंग। तो ये एक सर्विस इनोवेशन की कैटेगरी में, आपने भी अगर कुछ किया हुआ है तो आप जरूर उसको हाईलाइट करिए एंड यू अप्लाई फॉर द स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड। एक बहुत सिंपल सा है बुक माई शो,
अमेजन भी करता है, ये एक बुक माई शो है, ये भी एक सर्विस प्रोवाइड करने का तरीका है कि आप घर बैठे कहीं भी बुकिंग कर रहे हैं, किसी फिल्म की किसी हॉल में आप टिकट बुक कर रहे हैं या कहीं किसी उसमें प्रोग्राम में जाना चाहते हैं, वहाँ एक सेट नंबर ऑफ सीट्स हैं तो उसकी आप पहले से बुक कर सकते हैं। ये सारे जो है दीज आर दी एग्जाम्पल्स ऑफ सर्विस। तो आप इनमें से तीनों कैटेगरीज में से, या कई बार मिक्स भी हो सकता है तीनों का, तो ये आप कैटेगरीज ले सकते हैं। और अगर आपने कुछ इनोवेशन किया है देन यू सर्टेनली कैन अप्लाई फॉर दिस 20 इनोवेशन अवार्ड। अब मैं आता हूँ जो जो हमारा एप्लीकेशन फॉर्म है, बिकॉज उसको भरते समय मैंने देखा है कि कई तरीके की कैजुअल एक एटीट्यूड रहता है, वो किस वजह से रहता होगा वो मैं हाईलाइट करने की कोशिश कर रहा हूँ। आप ये डिटेल्स तो आप नाम, एनरोलमेंट नंबर, एड्रेस एंड प्रोग्राम कोड, रीजनल सेंटर एंड मोबाइल नंबर, ईमेल, ये तो कंपलसरी है ही है, आप दीजिए। एक हम अलाउ करते हैं कि इफ यू आर वर्किंग इन ए टीम, क्योंकि ये जरूरी है कि यू जो भी अप्लाई कर रहे हैं दैट पर्सन शुड बी दी इग्नो स्टूडेंट, दिस इज अ कंपल्सरी मैंडेटरी कंडीशन। लेकिन अगर आपके साथ में कोई टीम भी है तो वो टीम की डिटेल आप दीजिए, और बी वेरी क्लियर कि वो जो अवार्ड जो कंसिडरेशन होगा दैट विल बी ओनली फॉर दी इग्नो स्टूडेंट, ओनली इग्नो स्टूडेंट कैन अप्लाई फॉर दैट एंड ही और सी विल बी कंसिडर्ड फॉर द स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड। दिस इज बेसिकल दीज आर दैट पार्ट्स ऑफ द एप्लीकेशन फॉर्म। एक सबसे इंपॉर्टेंट होता है टाइटल। टाइटल में हमने क्या देखा है कि नॉर्मली वो जो भी कुछ दिमाग में आता है वो लिख देते हैं, वो नहीं, आप जो है टाइटल में आपका जो इनोवेशन है उस इनोवेशन को आप जरूर लिखिए। एग्जैक्टली व्हाट इज दिस, लाइक जैसे बुक माई ट्रिप है, बुक माई शो है, बुक माई शो दैट इज द टाइटल ऑफ द इनोवेशन। और उसको अगर आप फर्दर एक्सप्लेन करना चाहते हैं तो वो एक साइड में लिख सकते हैं व्हाट इज दिस ऑल अबाउट, वैसे हम इसमें मांग रहे हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट रहता है कि जैसे मैं स्टेजेस ऑफ इनोवेशन रेडीनेस लेवल, क्योंकि जब स्टूडेंट अप्लाई करते हैं, आपने देखा कि स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड के लिए एप्लीकेशन मांगी गई है इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी द्वारा, देन यू मे बी थिंकिंग राइट नाउ, और आपके दिमाग में ये कोई एक बहुत अच्छा आइडिया आ रहा है, यू मे लाइक टू सबमिट फॉर दैट। तो अगर आपका केवल आइडिया स्टेज है, और आइडिया स्टेज है तो वो एक जीरो स्टेज माना जाएगा, लेकिन उसको अगर आपने प्रॉपरली डॉक्यूमेंट पे कर लिया कि क्या आइडिया है, किस तरीके से वो वर्केबल होगा, क्या प्लान होगा आपका, तो आपने आइडिएशन एंड डॉक्यूमेंटेशन स्टेज दैट इज द फर्स्ट इनोवेशन रेडीनेस लेवल ऑफ हमारे, हमने इसको पांच इनोवेशन रेडीनेस लेवल में अपने स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड के लिए कैटेगराइज किया हुआ है। तो जिसमें से पहला है इफ यू हैव सम आइडिया और उसको प्रॉपर डॉक्यूमेंट किया हुआ है डिटेल्स के साथ में, वो कैसे काम करेगा, कैसे उसके लिए आपके रिसोर्सेज अरेंज करेंगे, कैसे लोगों के लिए यूजफुल रहेगा, तो दैट विल कम इन द फर्स्ट स्टेज ऑफ इनोवेशन रेडीनेस लेवल। दूसरा जो है, जो एप्लीकेशन फॉर्म में भी हमने इन्हीं पांच कैटेगरीज में मांगा है, अगर आपने आइडिया और डॉक्यूमेंटेशन के बाद में इफ यू हैव डन सम मार्केट रिसर्च ऑल्सो, मार्केट रिसर्च का मतलब आपका आइडिया तो है लेकिन वो आइडिया लोगों को जरूरत है भी कि नहीं, उसकी उसकी सोसाइटी में मार्केट में जरूरत है भी कि नहीं, कैसे जरूरत पड़ेगी, कैसे लोगों के लिए वो हेल्पफुल होगा, लोग क्या सोचते हैं उसके बारे में, तो उस तरीके की मार्केट रिसर्च और प्लानिंग की हुई है आपने और एक प्रॉपर डॉक्यूमेंट आपने तैयार किया हुआ है, देन दैट विल कम इन द नेक्स्ट लेवल ऑफ इनोवेशन रेडीनेस। थर्ड थिंग इज आपने इन दोनों के बाद में उसके बेसिस पे एक प्रोटोटाइप डेवलप कर लिया, एक मॉडल डेवलप कर लिया, एक वर्किंग मॉडल डेवलप कर लिया, जो कि आप जैसे आप मान लो जा रहे हैं कहीं रास्ते में, आप सोचते हैं कि कोई कोई चीज पड़ी हुई है और उसको उठाना है, हाथ से उठाना चाहते हैं, हाथ से उठाने के लिए तो आपके पास में हाथ गंदे हो जाएंगे, लेकिन अगर आप कोई किस तरीके का एक डिवाइस बनाते हैं या कोई छड़ी बनाते हैं जो कि आपने उठाया वहां से और उसको पकड़ के किसी कचरे डान में डाल दिया, तो इस तरीके का अगर आप एक प्रोटोटाइप बना लेते हैं और वो बाकी जो अभी तक अवेलेबल है उनसे कैसे डिफरेंट है, तो वो एक थर्ड कैटेगरी में आएगा, थर्ड स्टेज ऑफ इनोवेशन रेडीनेस लेवल। फोर्थ है आपने उस जो मॉडल बनाया, वर्किंग मॉडल अमल आया, उसको प्रॉपर तरीके से टेस्टिंग कर लिया कई जगह पे, वो देखा कि यस इट इज वर्किंग एंड देन कैन बी फर्दर डेवलप्ड, तो वो फोर्थ स्टेज ऑफ इनोवेशन रेडीनेस लेवल होगा। एंड फिफ्थ जो स्टेज है, जो हम फाइनल रेडीनेस लेवल जो हम अपने लिए कंसिडर कर रहे हैं, दैट इज मार्केट रेडी फाइनल प्रोडक्ट डेवलपमेंट।
अगर आपने एक फाइनली किस तरीके का प्रोडक्ट डिजाइन किया है, डेवलप किया हुआ है, जिसको कि अगर कोई इंडस्ट्री या मार्केट में ले जाना चाहे उसको, अगर उसके और बहुत सारे रिप्लिकेट करके सेट्स बनाने चाहते हैं तो वो दैट कुड बी डन. तो दैट इज द फाइनल मार्केट रेडी डेवलपमेंट स्टेज. सो दीज आर द फाइव स्टेजेस ऑफ इनोवेशन रेडीनेस लेवल. आप ध्यान रखिए कि इनमें से किसी न किसी में आना चाहिए, और ऐसा नहीं है कि पहली में आ गया तो बस वो, लेकिन वही सफिशेंट है. हमारे अवार्ड के लिए हम कोशिश कर रहे हैं कि आपका जो है इनोवेशन दैट शुड बी एटलीस्ट इन दी फोर्थ और फिफ्थ कैटेगरी. दैट इज वेरी क्लियर, दैट शुड बी वेरी क्लियर टू यू. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. अब सवाल यह है कि आप किस किस तरीके के इनोवेशन, जैसे मैंने अभी बताया था कि अगर आप कोई नया प्रोडक्ट बना रहे हैं या कोई सर्विस है, कोई इम्प्रोवाइज्ड कोई आप ऑलरेडी अवेलेबल सर्विस है उसको कुछ नयापन कर रहे हैं, उसमें कुछ ऐड कर रहे हैं, तो वो एक हो सकता है. डेवलपमेंट ऑफ न्यू और इम्प्रोवाइज प्रोडक्ट, जैसे मैंने बताया है कि एक चाय के कप के केस में कि किस तरीके से उसको डेवलप कर सकते हैं. इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू मेथड ऑफ प्रोडक्शन एंड प्रोसेस. कई बार बहुत सारी, जैसे हम पीपीई किट बनाने की बात कर रहे हैं या मास्क बनाने की बात करते हैं, कि उसमें वो एक नया मेथड आप प्रोडक्शन का बनाते हैं, तो वो भी एक एक टाइप ऑफ इनोवेशन होगा. दैट विल बी इन द कैटेगरी ऑफ मेथड ऑफ प्रोडक्शन और प्रोसेस. समटाइम्स री इंजीनियरिंग ऑफ समथिंग ऑलरेडी अवेलेबल, पर्टिकुलरली जो ऑलरेडी बिजनेस मैनेजमेंट के केस में आता है, कोई प्रोसेस की बात कर रहे हैं या सर्विसेज की जिसमें ऑलरेडी कुछ चल रहा है और आप उसमें बहुत सुधार करना चाहते हैं, एक इस तरीके का चेंज जो कि लोगों के लिए बहुत अच्छा हो, कॉस्ट इफेक्टिव भी हो, एनवायरमेंट फ्रेंडली भी हो, बहुत सारे आस्पेक्ट्स को देखते हुए. इफ़ यू आर डूइंग समथिंग री इंजीनियरिंग और रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ ऑलरेडी एग्जिस्टिंग बिजनेस प्रोसेस, तो वो आप इस कैटेगरी में आ सकता है. तो ये जो एस्पेक्ट है, टाइटल, स्टेज ऑफ इनोवेशन रेडीनेस एंड टाइप ऑफ इनोवेशन, दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट एंड यू बी वेरी क्लियर जब आप अप्लाई करते हैं कि आप इनमें से कहाँ स्टैंड करते हैं. उसके बाद में ये उसके और है जो रिक्वायरमेंट है, व्हाट इज द प्रॉब्लम दैट यू वांट टू सॉल्व बाय योर इनोवेशन. जब तक आपके दिमाग में ये क्लियर नहीं होगा कि आपने जो इनोवेशन किया है वो किस प्रॉब्लम को एड्रेस कर रहा है, सोसाइटी की या इंडिविजुअल की या कंट्री की, कौन सी प्रॉब्लम है जो आपके इनोवेशन से सॉल्व हो रही है, उसके बारे में जरूर बताइए कम से कम 100 वर्ड्स में. एंड दिस ब्रीफ समरी ऑफ इनोवेशन, ये हम इसलिए मांगते हैं कि आप एक समरी अगर हमें मिल जाए 500 वर्ड्स में, जिसमें व्हाट इज द नीड ऑफ द इनोवेशन, व्हाई यू थॉट ऑफ दैट इनोवेशन, व्हाट आर द सेलिएंट फीचर्स, क्या उसकी यूटिलिटी है, ये सब हाईलाइट करते हुए अगर आप 500 वर्ड्स में लिखते हैं, इफ आई और समरी एंड रीड्स इट्स ओनली समरी, तो एकदम से एक ओवरव्यू मिल जाए आपके इनोवेशन के बारे में कि यस, और वो एकदम से हम कह सकते हैं कि दैट शुड बी योर मेन फोकस, के जो भी आपने किया है वो इम्पॉर्टेंट आस्पेक्ट वहाँ जरूर आ जाने चाहिए, जिसमें ये इस्टेब्लिश हो जाए कि यस, ये इनोवेशन बहुत इम्पॉर्टेंट है, अच्छा है और आपने किया. तो उससे आगे जो भी इवेल्युएटर है उसका एक माइंड सेट बनता है कि यस, वी शुड लुक इन टू दी डिटेल्स ऑल्सो. वट आर द इनोवेटिव फीचर्स, क्योंकि जब आप समरी लिख रहे हैं तो बहुत सारा डिटेल में नहीं लिख पाएंगे. दैट्स वाई हम ये कह रहे हैं कि उसके केस में आप जो है उनके इनोवेटिव फीचर्स को आप जरूर हाईलाइट करिए. हाउ इज योर इनोवेशन डिफरेंट बेटर, बिकॉज कई बार हम देखते हैं कि यू मे बी वर्किंग ऑन ए एरिया और ऑन ए प्रोडक्ट जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है, तो आप उस केस में ये जरूर देखिए कि आपका जो बनाया हुआ प्रोडक्ट है या आपका जो प्रोसेस है या जो आपने एक नई सर्विस मेथोडोलॉजी आपने दी है वो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है, उनसे कैसे डिफरेंट है. जब तक आपका वो एस्पेक्ट निकल के नहीं आएगा कि ये मेरा पहले ऐसा था और मैंने इसमें ये सुधार किया है, तब तक वो आपके उसको जस्टिफाई नहीं कर पाएगा. तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू एक्सप्लेन इट एंड जस्टिफाई दैट योर इनोवेशन इज डिफरेंट. हाउ इट इज डिफरेंट, हाउ इट इज बेटर, दैट शुड कम देयर. हु आर द बेनिफिशियरीज, यस, बिकॉज आप जब कोई भी इनोवेशन कर रहे हैं तो आपके दिमाग में ये जरूर होगा कि किसके लिए आप ये इनोवेशन कर रहे हैं, कौन इससे लाभ उठा पाएगा, किस तरीके से लाभ उठा पाएगा, दैट आई थिंक यू शुड बी वेरी क्लियर. गिव डिटेल्स ऑफ डेवलपमेंट एंड इम्प्लीमेंटेशन प्रोसेस, ये हम इसलिए इसको बहुत इंपॉर्टेंट मान के चलते हैं क्योंकि आपने कोई इनोवेशन पे काम किया तो पहले आपके दिमाग में आइडिया आया होगा. आइडिया आया है तो उस आइडिया क्यों आया,
कौन सी ऐसी प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से आपने सोचा कि नहीं इसका सॉल्यूशन जरूरत है, फिर आपने पहले स्टेज पे क्या किया, फिर उसको आपने सुधार करने के बाद दूसरा फिर क्या किया, उसकी डिजाइन बनाई, लोगों के साथ डिस्कस किया, या फिर एक डेवलप किया आपने कोई प्रोडक्ट या प्रोसेस, तो वो पूरा जो एक स्टोरी ऑफ योर डेवलपमेंट दैट शुड कम हियर इन दिस 10th पॉइंट, जिसमें आपका उसका डिटेल आना चाहिए कि हाउ यू डेवलप्ड एंड इम्प्लीमेंटेड योर इनोवेशन. Then 11th point, there is a requirement of what is the relevance and usability of your innovation in today's market. आपने बना तो लिया लेकिन इसकी relevance है भी कि नहीं, लोग इसे use करेंगे कि भी नहीं, society के लिए useful हो सकता है क्या, industry के लिए useful हो सकता है, ये आप उसमें जरूर highlight करिए. How your innovation prototype will be scalable up at market level. कई बार क्या होता है कि यू हैव डेवलप्ड वन प्रोटोटाइप, एक आपने एक इस तरीके का बना लिया कि जो काम कर रहा है अच्छा इनोवेशन है, लेकिन उसको आप बहुत सारे मल्टीपल करना चाहते हैं या बहुत बड़ा बहुत लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं, तो वो उसको कैसे, आपका प्लान क्या है, कैसे उसको एक मार्केट में बहुत बड़े लेवल पे ले जाया जा सकता है, एक बड़े या हम कहें कि बड़े किसी बिजनेस में स्टार्टअप में कन्वर्ट करने का क्या पॉसिबिलिटी है, और पॉसिबिलिटी है तो वो कैसे होगी, वो आपका इस पॉइंट में हाईलाइट होना जरूरी है. इज योर इनोवेशन इन यूज, क्योंकि हम देख रहे हैं कि कई बार हमारे स्टूडेंट जो है दे हैव डेवलप्ड इनोवेटिव थिंग्स एंड दे आर यूजिंग दैट ऑल्सो, अगर वो यूज में है तो कहाँ यूज में है, कैसे है, उसको जरूर आप हाईलाइट करिए, क्योंकि वो हमें हेल्प करेगा कि यस इट इज बींग यूज एंड हाउ इफेक्टिवली इट इज बींग यूज, सो वो उसको यहाँ हाईलाइट करने की जरूरत है. वट स्टेप्स विल यू टेक टू कन्वर्ट योर इनोवेशन प्रोटोटाइप इन टू मार्केट रेडी इनोवेशन, क्योंकि अगर आपने मार्केट में ऑलरेडी नहीं गया है तो आप क्या क्या करेंगे ताकि वो मार्केट के लिए आपका यूज हो सके. डिफाइन दी पोटेंशियल मार्केट, क्योंकि ये भी बहुत जरूरी है, आपने कोई भी आइडिया लिया, कोई प्रोडक्ट बना भी लिया इनोवेटिव, लेकिन उसको कितने लोग लेने वाले हैं, 2-4-5 ही होंगे या 1,000, 10,000, 20,000 लोग लेंगे, तो वो आपका एक मार्केट का जो पोटेंशियल साइज है वो दैट शुड ऑल्सो बी मैंसनड हियर इन टर्म्स ऑफ रुपीज, इन टर्म्स ऑफ नंबर ऑल्सो. एक्सप्लेन द पोटेंशियल ऑफ योर इनोवेशन टू बिकम प्रॉफिटेबल, क्योंकि अगर आप उसको किसी फर्दर स्टार्टअप या बिजनेस में ले जाना चाहते हैं तो वो कैसे उसे आप प्रॉफिट कैसे कमा सकते हैं, कैसे उसमें बिजनेस आप अर्न कर सकते हैं, रेवेन्यू अर्न कर सकते हैं, ये आपके दिमाग में क्या है, दैट शुड बी एक्सप्लेन हियर. हाउ यू कैन हाउ योर इनोवेशन बी कॉमर्शलाइज, उसको वही बात है जो पिछले में है कि उसको कॉमर्शलाइज करना है तो कैसे, क्या क्या स्ट्रेटेजी आप यूज करेंगे, किस तरीके से आप आपके दिमाग में क्या है, दैट शुड बी डिटेल्ड आउट हियर. हाउ योर इनोवेशन प्रोडक्ट इज एनवायरमेंट फ्रेंडली, बिकॉज आजकल ऑल ऑफ अस आर क्वाइट सेंसिटिव एंड वी शुड बी वेरी केयरफुल टुवर्ड्स द एनवायरमेंट, तो जो भी प्रोडक्ट आप बना रहे हैं या कोई भी आप मेथोडोलॉजी दे रहे हैं, सर्विस दे रहे हैं, तो वो एनवायरमेंट फ्रेंडली कैसे है, क्योंकि अब आप तो हम ग्रीन प्रोडक्ट्स की बात करते हैं, ग्रीन सर्विसेज की बात करते हैं, तो ये उसमें आपका अगर है तो दैट विल बी ए वैल्यू एडिशन टू योर इनोवेशन. इज देयर एनी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, क्योंकि कई स्टूडेंट्स ने हमने देखा है कि उन्होंने अपना इनोवेशन तैयार किया और उसको इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के लिए भी अप्लाई किया, पेटेंटिंग के लिए भी अप्लाई किया हुआ है. इफ दैट इज द केस काइंडली गिव डिटेल्स ऑफ दैट, तो ये सारी इंफॉर्मेशन हमें चाहिए वाइल अप्लाइंग फॉर द स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड. ओके, इस सबके करते समय इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको, जैसे मैंने कहा कि आपके एप्लीकेशन मस्ट बी इन MS वर्ड फॉर्म ओनली, और वो जो केवल PDF को डाउनलोड करके उसमें जो जगह 2 लाइन की बची है वहीं पे लिख करके मत भेजिए प्लीज, और दैट शुड बी द एप्लीकेशन कंप्लीटेड इन ऑल रेस्पेक्ट शुड बी सबमिटेड थ्रू ईमेल, जो मैंने पहले बताया था ncid@igno.ac.in पर. एंड सिंपल सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन फॉर द अवार्ड विल नॉट एंटाइटल द कैंडिडेट फॉर एनी काइंड ऑफ सर्टिफिकेट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारे पास में हजारों एप्लीकेशन आ सकती हैं और उनमें से अगर सभी डिमांड करें कि मैंने जस्ट अप्लाई कर दिया था आई एम एंटाइटल्ड फॉर द सर्टिफिकेट, दैट इज नॉट. यस, इफ योर एप्लीकेशन इज शॉर्टलिस्टेड एंड इज फाउंड इन दैट पोटेंशियल कैंडिडेट देन दैट विल बी प्रोवाइडेड द सर्टिफिकेट. शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स विल बी रिक्वायर्ड टू गिव देयर प्रेजेंटेशन ऑल्सो, क्योंकि अभी आज के डेट में हम सबको बुला नहीं सकते फिजिकली, तो हम क्या कोशिश करेंगे कि वर्चुअल मोड में जो भी शॉर्टलिस्टेड स्टूडेंट्स हैं उनको दे विल हैव टू प्रेजेंट देयर इनोवेशन, कि वो कैसे काम कर रहा है, देखने में कैसा है और कैसे लोगों के लिए यूजफुल है, दैट यू शुड बी रेडी फॉर दैट प्रेजेंटेशन आल्सो. आफ्टर डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट द विनर्स विल बी इन्फॉर्म्ड इंडिविजुअली,
ये वेबसाइट पे भी हम इसको देंगे और इंडिविजुअली भी हम इन्फॉर्म करेंगे दिस। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ बिकॉज समटाइम्स अप्लाई करने के बाद में इमिडिएटली भी स्टार्ट गेटिंग ईमेल और फोन कॉल कि क्या हुआ कैसे हुआ, तो इसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा क्योंकि जो भी विनर्स हैं उनके नाम हम वेबसाइट पे देंगे और इंडिविजुअली भी करेंगे, बाकी के साथ में हम इस तरीके का कोई कम्युनिकेशन इट मे नॉट बी पॉसिबल। एंड यूनिवर्सिटीज डिसीजन ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि नॉर्मली हमारा डिसीजन दैट इज ऑलवेज इन द इंटरेस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स, लेकिन वट एवर डिसीजन विल बी दैट विल बी यूनिवर्सिटीज डिसीजन एंड दैट विल बी बाइंडिंग फॉर ऑल द स्टूडेंट्स अप्लाइंग फॉर द स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड। यहाँ मैं आपके साथ में ये कुछ शेयर करना चाहता हूँ। यू कैन सी लास्ट ईयर स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड 2020 में मिस्टर शुभजीत भट्टाचार्य ही वॉज गिवन द फर्स्ट प्राइज फॉर हिज इनोवेशन, और ये आप देख सकते हैं उनका इनोवेशन क्या था कि ही इज बेसिकली फिजिकली डिजेबल्ड पर्सन इज नॉट हैविंग बोथ आर्म्स, तो उस केस में भी स्कूटर को किस तरीके से डिजाइन किया इन्होंने सो दैट विद द हेल्प ऑफ देयर फुट दे आर एबल टू ड्राइव इट और बहुत इजीली उसको कर सकते हैं। तो ये इनका अपना एक डिजाइन था, अपना इन्होंने डेवलप किया बनाया, और ये भी है कि इट कैन बी रिप्लीकेटेड इन द मार्केट ऑल्सो। तो ही वॉज एडजस्ट एज द फर्स्ट प्राइज विनर ऑफ द स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड, ए टू व्हीलर फॉर पीपल विद डिसेबिलिटी हु डू नॉट हैव बोथ हैंड्स, ये था इनका। सेकेंड प्राइज विनर जो थी वो मिस श्रुति बेपारी थी, जिन्होंने एक इस तरीके का अपना टेक्नोलॉजी यूज करके फार्मर फ्रेंडली सोलर बेस्ड फेंसर एंड ऑटोमेटिक स्प्रिंकलर बनाया जो खेतों में एकदम से सिंचाई के लिए भी काम आता है, फेंसिंग के लिए भी आ रहा है। एंड इग्नू के स्टूडेंट आर डूइंग दिस काइंड ऑफ टेक्नोलॉजी बेस्ड इनोवेशन ऑल्सो दैट आई एम हैप्पी टू शेयर विद यू। एंड थर्ड प्राइज वॉज गिवेन टू मिस्टर युगल किशोर, इन्होंने क्योंकि लास्ट ईयर आप देख रहे थे कि सबके सामने प्रॉब्लम थी पैंडेमिक कोविड पैंडेमिक के दौरान में कि कॉन्टेक्ट लेस सैनिटाइज होने के लिए, तो ये डिस इन्फेक्टेंट उन्होंने बनाया कॉन्टेक्ट लेस यू अल्ट्रावायलेट डिस इन्फेक्टिंग सिस्टम दैट वॉज अगेन टेक्नोलॉजी बेस्ड, इनका इन्होंने अपना खुद डिजाइन किया और डेवलप किया एंड इट वॉज वर्केबल ऑल्सो, तो इनको थर्ड प्राइज दिया। एंड वेरी इंपॉर्टेंट थिंग आई वुड लाइक टू टेल यू कि ऐसा नहीं है कि हम तीन तक ही रेस्ट्रिक्ट करते हैं, क्योंकि अगर हमें लगता है कि स्टूडेंट्स आर हैविंग वेरी गुड दैट इनोवेशन उन्होंने डेवलप किया है तो वी गो बियॉन्ड दैट ऑल्सो, क्योंकि हमारा बेसिक पर्पज है ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स को रिकॉग्नाइज करना और उनको हेल्प करना। तो थर्ड कैटेगरी को हमने दो में दो स्टूडेंट्स को दिया एंड दिस वॉज मिलिन शेखर चंद्रशेखर गुप्ता एंड ही हैज डेवलप न्यू बुलेट प्रूफ मटेरियल, बहुत लाइट वेट है और इन्होंने अपने आप डेवलप किया और ये बहुत सारे लेवल पे इनको रिकॉग्निशन और भी मिला है डीआरडीओ के साथ में इज इन कॉन्टेक्ट, सो द थर्ड टू थर्ड प्राइजेस वर गिवन। एंड इन एडिशन टू दैट कंसोलेशन प्राइज का हमारा कोई प्लान नहीं था बट स्टिल वी वर बाउंड फोर्स टू डू गिव दीज टू अवार्ड्स, क्योंकि हमें लगा कि ये बहुत अच्छे इनोवेशन है दे शुड बी रिकॉग्नाइज, तो हमने कंसोलेशन अवार्ड दिया दैट वॉज वन वॉज टू डॉक्टर आलोक सागर, इन्होंने भी एक उसी तरीके का मल्टी डायरेक्शनल रोटेटरी डिस इन्फेक्टर्स बनाया टेक्नोलॉजी बेस्ड था। दूसरा जो एक डॉक्टर हमीरा मुल्ला है ये डॉक्टर है डेंटिस्ट है, इन्होंने भी अपने दौरान जो इस पैंडेमिक के दौरान स्टूडेंट जो पेशेंट्स के साथ में जब इंटरेक्ट कर रही थी देख रही थी सी कुड फाइंड समथिंग वेरी इनोवेटिव ऑन उन्होंने ओरो कोविड-19 द मिस्टीरियस कैविटी एक डिजाइन किया जिसकी हेल्प से वो अलग तरीके का एक रिसर्च बेस्ड है। तो ये 2020 के स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड विनर्स हैं, दैट यू कैन सी तीन को अनाउंस किया था लेकिन वी गेव अल्टीमेटली टू सिक्स स्टूडेंट्स ऑफ इग्नो। एंड 2019 में यू कैन सी द फर्स्ट अवार्ड वाज गिवन टू डॉक्टर अनिमेश मोहन, ही इज आयुर्वेदिक एमडी एंड स्टूडेंट ऑफ इग्नो, ही हैज डेवलप्ड जानू अवागा इंस्ट्रूमेंट, ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि आपके नी पेन और नी से प्रॉब्लम्स के लिए उन्होंने अपने आप डिजाइन किया और वो इस तरीके का है जो विच इज बींग यूज बाई मैनी मैनी पीपुल इन इस फील्ड। सेकेंड प्राइज था मिस्टर विवेक त्रिपाठी के लिए, ये हमारे ट्रांसलेशन स्टडीज के स्टूडेंट थे और इन्होंने एक ऐसा मोबाइल इनोवेटिव मोबाइल ऐप डेवलप किया जो कि जिसमें मल्टीपल फीचर्स थे जो हिंदी पढ़ाने के लिए हिंदी टेट। थर्ड प्राइज वॉज गिवन टू मिस्टर कैलाश कुमार, जिनका एक आई रोटेशन पेंडुलम था और ये बहुत इसकी एक अलग स्टोरी बन गई है, ही हैज बिकम अ आइकन ऑफ इग्नो इनफैक्ट, क्योंकि बहुत सारे फ्रंट्स पे बहुत सारे प्लेटफॉर्म पे ही इज पार्टिसिपेटिंग
and National Innovation Contest mein he is now the finalist of that. He has been awarded several other awards and funding also. So inka, he has now converted his idea, his innovation into a startup also. And consolation was given to Mr. Ankit Kumar Saw. उन्होंने घर पर रहते हुए अपना एक बहुत इकोनॉमी कार बनाई जो बहुत ही डिस्कार्डेड आइटम्स को यूज करके एंड यू कैन सी द इग्नू स्टूडेंट्स आर डूइंग दिस काइंड ऑफ इनोवेशन. सो दीज आर द फोर स्टूडेंट्स ऑफ स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड 2019 एंड इन 18 अगेन फोर स्टूडेंट्स वर अवार्डेड एंड फर्स्ट वॉज गिवन टू मिस्टर मुकेश चंद मीना. मुकेश चंद मीना इज ए बेसिकली पैरामेडिकल worker in Rajasthan and he himself developed a mobile Android app to create awareness among the people about this medical and paramedical issues. Aur ye bahut use ho raha hai, good thing is that, and he could develop it at his own. And second award was given to Jaywardhan Singh Rathod. Aur ye inka innovation kis tarike ka tha, this was an innovative way of teaching learning. He was our PhD student of French. And he developed this innovative way of teaching friends, so he was given a second prize. And third prize was given to Mr. Ajay Kumar. Basically, because of him, the entire story of Student Innovation Award started at IGNOU. And he had developed a farmer-friendly biogas bottling machine. आप जानते होंगे कि villages में, rural areas में बहुत सारे लोगों ने they have developed biogas plants. Biogas वहाँ generate भी होती है. लेकिन जब एक्सेस जनरेट हो जाती है, जरूरत से ज्यादा जनरेट हो जाती है, तो ही रियलाइज कि उसका क्या करें, उसको कैसे हम स्टोर करके बाकी समय के लिए या दूसरी जगहों के लिए कैसे यूज करेंगे. देन ही डेवलप्ड दिस पोर्टेबल फार्मर फ्रेंडली बायोगैस बोटलिंग प्लांट, बोटलिंग मशीन. फॉर दैट ही वॉज गिवन थर्ड प्राइज. एंड अगेन द थर्ड द कंसोलेशन अवार्ड वॉज गिवन टू मिस्टर दीपक शर्मा, जिन्होंने एक इग्नू की स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम को देखा और स्टूडेंट की प्रॉब्लम को देखते हुए ही डेवलप्ड एन यूनिक इनोवेटिव इग्नू स्पेस ऐप, जो हमें लगा कि इग्नू की स्टूडेंट हैं शुड बी गिवन अवार्ड. तो ये एक हमारे स्टूडेंट्स की एक कहानी है जो 3 साल की है. नाउ इट इज ओपन टू यू ऑल. स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड नोटिफिकेशन इज देयर, एप्लीकेशंस आर अवेलेबल, लास्ट डेट इज 30 सितंबर. And I invite you to apply for the Student Innovation Award 2021. And I wish you all the best for this Student Innovation Award. So Dr. Momita, now this was all about the Student Innovation Award, which I wanted to share with the students. आप या कोई और भी कुछ doubt हो इसके बारे में जो clarification also been the part of this entire scheme. You can ask so that we can further clarify the things to the student. Thank you, Dr. Sharma. That was a very informative talk which you had given. I'm sure the students are not only made aware of what all is needed for applying for the award, but also the inherent processes that are there while you are innovating. I have a question on behalf of the students. So the students would be applying for this award. So are there any other avenues that the students may expect after they apply for the award? Dr. Momita, as I mentioned in my presentation also, Student Innovation Award is basically a scheme to identify these students. जिनमें 3 या 4 जो भी हमें दिखता है उनको अवार्ड देते हैं. उसके अलावा बाकी स्टूडेंट्स को हम आइडेंटिफाई करते हैं, उन स्टूडेंट्स को जिनके साथ में हमें लगता है कि आइडिया या उनका इनोवेशन बहुत अच्छा है, जिस पे अगर मदद की जाए, उनको गाइड किया जाए, तो दे कैन डू बेटर इन देयर फील्ड. तो उनको लेकर के भी एक तो ये एवेन्यू ये है कि हम उनके साथ में डायरेक्ट इंटरेक्शन में रहना चाहते हैं, उनको टाइम टू टाइम गाइड करना चाहते हैं. दूसरा यह है कि जहां भी, जैसे मैंने बताया, नेशनल इनोवेशन कॉन्टेस्ट मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का एक स्कीम थी, और हमारे जो इनोवेटर स्टूडेंट्स थे जिनको हमने रिकमेंड किया आफ्टर सेलेक्टिंग थ्रू ड्यू प्रोसेस, और देखिए कि इंडिया में इतने बड़े बड़े टेक्नोलॉजी बेस्ड इंस्टीट्यूट्स भी हैं एंड इग्नो डिस्टेंस ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग यूनिवर्सिटी है, वहाँ के स्टूडेंट्स ने आउट ऑफ 127
थ्री स्टूडेंट्स वर देयर, तो ये एक एवेन्यू आई थिंक इज ए बिग पॉसिबिलिटी फॉर इग्नो स्टूडेंट, कि जहां हम उनको जहां भी जरूरत पड़ती है, चाहे वो नेशनल इनोवेशन कॉन्टेस्ट की बात हो या ऐप इनोवेशन कॉन्टेस्ट की बात हो या और भी जैसे टॉयकाथॉन में भी इनोवेटिव आइडियाज हमारे जो स्टूडेंट्स के इनोवेशन थे, वी रिकमेंडेड देम देयर. तो ये दिस ऑल इज पॉसिबिलिटी फॉर देम. आई थिंक दे कैन कन्वर्ट देयर इनोवेशन इनटू अ स्टार्टअप आल्सो लेटर ऑन इफ दे वांट. Thank you, Dr. Sharma. So, is there any query or questions that anybody would like to ask? I would like to invite comments, queries, or any observations that our listeners may like to ask. So, Dr. Sharma, I do not have any queries or questions. Dr. Mamita, मैं यहाँ कहना चाहता हूँ कि हमारे regional centers के कुलीग हैं साथ में, कई मैं देख रहा हूँ, और इवन फ्रॉम हेडक्वार्टर ऑल्सो, बिकॉज दिस स्कीम इटसेल्फ इज इनोवेटिव टू आइडेंटिफाई द इनोवेटर्स एट इग्नो, और इसको बेसिकली जरूरत है पॉपुलराइज करने के लिए. जितना ज़्यादा से ज़्यादा हम सभी मिलकर के अपने स्टूडेंट्स तक थ्रू डिफरेंट चैनल पॉपुलराइज कर पाए इसके फीचर्स को और इसकी जितने भी प्रोसेसेस हैं उन्हें, तो आई थिंक दैट विल बी गुड कि उसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट करेंगे. और सबसे अच्छा ये रहेगा कि हमारे हमें पता चलेगा कि हमारे स्टूडेंट्स कितने इनोवेटर्स हैं, एंड वी ऑल्सो फील प्राउड इन सेइंग दैट इग्नो स्टूडेंट्स आर डूइंग इनोवेशन. और वो इनोवेशन जो मैं अभी कह रहा था कि इग्नो के स्टूडेंट नेशनल लेवल के बाकी स्टूडेंट्स के साथ कम्पीट कर रहे हैं, जबकि वो हमारे साथ में फेस टू फेस नहीं है. They are working at their own. We are simply guiding them and providing them right direction. लेकिन फिर भी वहां तक पहुंच रहे हैं, तो इसका मतलब है कि potential IGNO students में बहुत है. और जैसे मैंने बताया है कि in one case, not only in one case, in some more cases, जो innovative ideas थे उन्होंने अपने ideas को startup में भी convert करना शुरू कर दिया है. और उसका एक कारण क्या है कि अगर मैं मान के चलता हूँ कि अगर उनका innovative idea था, उनका कोई भी इनोवेशन था, अगर वो उन तक ही सीमित रहता, तो हो सकता है कि उनमें से बहुत सारे उस डायरेक्शन में नहीं सोच पाते. क्योंकि हम उनके साथ में टाइम टू टाइम इंटरेक्ट करते रहते हैं, कुछ एक्सपर्ट्स को बुला के उनके साथ में बात कराते हैं, कुछ मोटिवेशनल जो स्पीचेस होते हैं उनके थ्रू, तो उन्हें भी एक मोटिवेशन मिलता है कि यस दे कैन ऑल्सो कन्वर्ट देयर आइडिया और इनोवेशन इन टू द नेक्स्ट लेवल. और बहुत सारे कर रहे हैं. दिस इज ए वेरी गुड थिंग फॉर ऑल ऑफ अस. और इग्नो में जहाँ इतने ज्यादा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हों थ्रू आउट दी कंट्री, देन आई थिंक अगर उनका हम 1% भी कर पाते हैं, दैट विल बी ए बिग अचीवमेंट फॉर ऑल ऑफ अस. सो मेरा एक रिक्वेस्ट है सभी से, काइंडली पॉपुलराइज दिस स्कीम एज मच एज पॉसिबल टू दी फैकल्टी स्टाफ एंड ऑल्सो टू माई स्टूडेंट्स ऑल्सो, कि आप अपने स्टूडेंट्स तक पहुँचाइए. और दूसरी बात यह है कि अगर आपको इसमें कुछ सुधार की गुंजाइश लगती है, मैं ये भी कहना चाह रहा हूँ, इफ यू वांट टू मेक सम मॉडिफिकेशन और सम इम्प्रूवमेंट इन दिस एंटायर स्कीम आल्सो, देन आल्सो वी आर वेरी ओपन. क्योंकि हम मान के चलते हैं कि हमारे दिमाग में जो बेस्ट है आपके लिए, वी आर ट्राइंग टू गिव दैट. लेकिन फिर भी आपको लग रहा है कि देर आर सम लेकुनास, सम शॉर्ट कमिंग्स, काइंडली लेट अस नो सो दैट वी विल ट्राई टू इम्प्रोवाइज देम फॉर द फ्यूचर. बेसिक पर्पज यह है कि हम ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स को इससे सपोर्ट कर पाए, आइडेंटिफाई कर पाए और उनको अच्छा इनोवेटर बना पाए. और ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ऑल ओवर वर्ल्ड आप सब समझते हैं कि इनोवेशन इज गोइंग टू नाउ बी द की ऑफ ऑल डेवलपमेंट, इज की ऑफ डेवलपमेंट. तो आप इनोवेटिव माइंडसेट हैं, इनोवेशन कर रहे हैं, तो आप जरूर आगे आइए. और बाकी स्टूडेंट्स को भी कहिए, कुछ कमियां स्कीम है तो आप भी हमारे नोटिस में लाइए, सो दैट वी कैन रेक्टिफाई दोज, वी कैन इम्प्रूव देम. जी डॉक्टर शर्मा, आई थिंक हमारे जो दर्शक हैं उनके पास अभी फिलहाल कुछ कमेंट्स नहीं हैं,
यहाँ पे मैं ये कहना चाहूंगी कि ये जो हमारे स्टूडेंट्स हैं जो इनोवेट स्टूडेंट इनोवेशन अवार्ड के लिए अप्लाई करना चाहेंगे, तो वो अगर ये सेशन देख रहे हैं तो वो और भी सेशंस हमारे फेसबुक लाइव पे अवेलेबल हैं आर्काइव्स में, जो उनको ये जो एप्लीकेशन फॉर्म है ये भरने में मदद करेंगे. जो बैकग्राउंड जो वर्क होता है, जैसे कॉन्सेप्ट्स होते हैं आपके जो क्लियर नहीं है, जैसे मार्केट रिसर्च है या आइडिएशन प्रोसेस ही ले लीजिए, या और भी चीज़ें होंगी जो आपको काफ़ी मदद करेंगी, तो आप वो सेशन ज़रूर देखिए. सो विद दैट आई थिंक वी हैव कम टू द एंड ऑफ द सेशन डॉक्टर शर्मा. सो I would like to thank you very much, Dr. Sharma, for sparing your valuable time and explaining so nicely about how to go about filling the application of Student Innovation Award and also what is required by the students to actually apply for it. I thank our expert, Dr. Sharma. I thank all the directors and heads, regional centers, faculty members, and academics of IGNOU for attending today's session. I thank Mr. Rajesh Sharma, head of the Public Information Unit, for providing MCID with this platform and for ensuring the smooth conduct of this program. I thank my colleagues, Dr. Jyotsna Deekshit and Dr. Sujata Santosh, for their untiring support. I thank Mr. Pavan Kumar for extending his assistance in the smooth conduct of the program. And I wish all the students who are watching this program of all the best wishes, and I hope they apply for the Student Innovation Award, and let's see where we go from here. So this brings us to the end of today's session. I hope to see you next week. Till then, namaste. Thank you very much, and all the best to all the applicants for Student Innovation Award 2021. Thank you, Dr. Mamata.